तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे मम्मा है और ये मेरे पौधे हैं। ये मम्मा मेहनत करके हो गई है और देख, चलो मिलते हैं मम्मा से। तो चलो गाइस, इससे पहले कि मैं मम्मा से मिलाऊं, आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दो। मम्मा इधर देखो, आपने पौधे उगाए कैसे? पौधे लाए हैं मैंने नर्सरी से। तो फिर गड्ढा किया, फिर खाद डाली, फिर यहाँ लगा दिया। तो ये आप क्या लगा रही हो? ये मैं फिर ट्रैप लगा रही हूँ। मोन ट्रैप आखिर होता क्या है? ये होता है, ये फ्रूट फ्लाई को अट्रैक्ट करने वाला होता है। तो जैसे कि अभी इधर से कोई आवाज़ कीड़े की आई थी। नहीं, वो पक्षियों की आ रही है। अच्छा, तो फिर आपने ये पौधे उगाए हैं, तो बाकी के पौधे सीड्स अपने आप उठ गई? नहीं, वो सीड्स डालेंगे, जो वीड है वो उग गई। वीड्स? तो वीड्स जो है वो पौधों को ताकत देते हैं? नहीं, फिर वो क्या करता है? वो उनका न्यूट्रिशन छीन लेते हैं। न्यूट्रिशन छीन लेता है? ओह, तो जैसा कि आपने देखा, मम्मी ने ये बताया है। तो अब हम आगे चलते हैं। ये देखिए बाकी के पौधे कैसे हैं, और ये देखिए मैं आगे आ चुका हूँ। और ये पौधे बहुत ही मस्त हैं, आपको पहले कभी नहीं मिलेंगे। ये पौधे इतने मस्त है कि ये इनके अंदर कुछ, ये धूप बारिश ने भी इनको मदद दी है। और ये अब, पहले यहाँ पे हरियाली नहीं थी, अब हर जगह हरियाली ही हरियाली है। तो मम्मा, ये हरियाली आखिर हुई कैसे? ये बारिश से। और किन चीज़ों ने भी इनको विटामिन दिया है? वो कौन सी चीज़ है? खाद ने दिए न्यूट्रिएंट। और एक और चीज़ है जो आप भूल गए हो। क्या? जो है धूप। फोटोसिंथेसिस का काम करता है। फोटोसिंथेसिस? ये क्या होता है? जिससे प्रकाश